दोस्तों ये एलईडी बल्ब धीमा जल रहा है, इसके अंदर एक एलईडी खराब है। ये देखिए एक एलईडी हमारा निकल गया। अभी इसको मार्क करके हटा देंगे, या ऐसे करके आपको हटाना नहीं है, ऐसे करके भी हटाना नहीं है, ये एलईडी खराब हो जाएगा। तो आपको इस साइड से हटाना है। आप ठीक से देख लीजिए, ऐसे करके आपको उसको हटा देना है। एलईडी को हटाने के बाद अच्छे से इसको साफ कर लेना है, ब्लेड की मदद से आप इसको अच्छे से रफ कर लेना है। इस एलईडी बल्ब को रिपेयरिंग करने का एक गजब का ट्रिक आपको दिखाएंगे। एक लाइटर की मदद से सोल्डर को हिट करेंगे, ये देखिए ये शॉर्ट हो गया। तो ये ट्रिक आप सिर्फ इमरजेंसी में काम पे लगाना। लाइक प्लीज।